सभी को जय हिंद जय भारत। राष्ट्रपति बॉडीगार्ड की जो भर्ती थी उसमें मान सिंह और दूसरा जो विद्यार्थी है वो है उदय सिंह। दोनों ने जो है फिजिकल क्लियर किया है और इनके उज्जवल भविष्य की कामनाएं, और उम्मीद करते हैं जल्द ही इन्हें राष्ट्रपति बॉडीगार्ड में ज्वाइनिंग मिले। तो आज का जो विषय है कि हमारे पैरों में टक टक की आवाज़ जो आती है, हम कहीं चलते हैं तब आवाज़ आती है, कहीं स्विमिंग कर रहे हैं तब हमें दिक्कत आ रही है, या कहीं भी घूमने गए तब भी उस आवाज़ से हम इरिटेट हो जाते हैं, या फिर यूँ कहे कि हमारे शरीर में एक अजीब सा लगता है जब कहीं भी हम हाथ ऐसे करते हैं टक की आवाज़ आती है, और एक मानसिक संतुलन जो है हमारा बिगड़ जाता है। जब आर्मी की तैयारी कर रहे होते हैं, रेस कर रहे होते हैं, तब आवाज़ आती है, पैरों में हल्का दर्द रहने लगता है, मसल्स में दर्द रहने लगता है, डिप्स लगाई तब भी दर्द होता है। तो इन चीज़ों का ऐसा समाधान जो सबसे सस्ता, सबसे सही, जिस पे हम ट्रस्ट कर सकें, वो क्या हो सकता है, उसी विषय के बारे में आज ये वीडियो है और हम इस पे विस्तार से बात करेंगे। सबसे पहले तो ये कि जब हम आर्मी की रेस के लिए तैयारी कर रहे होते हैं तब हम जो खाना जो खाते हैं उसमें अगर वो रिक्वायरमेंट, वो चीज़ें हमें भरपूर मात्रा में नहीं मिल पाती है, तो उस चक्कर में जो हमारा शरीर है उसके सबसे ज़्यादा ताकत हमें आर्मी की तैयारी करने के लिए चाहिए हमारे घुटनों में। कहने का मतलब है घुटनों में जान होनी चाहिए। कहावत है एक हमारे राजस्थान की कि घुटनों में जान होनी चाहिए, गोड्डा में जोर होना चाहिए। तो वो गोड्डों में या जो घुटनों में जो ताकत है वो कहाँ से मिलेगी, वो हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं कि बिना दवाई लिए, बिना डॉक्टर के परामर्श के जो है हमें अच्छे से उसका इलाज हो सके। अगर पहले हमें दिक्कत नहीं थी लेकिन रनिंग और एक्सरसाइज की वजह से दिक्कत हो रही है, मतलब कहीं ना कहीं हम अपने खाने में कहीं ना कहीं कोई ना कोई ज़रूर चूक कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो बात है वो बात करते हैं कैल्शियम की। अगर कैल्शियम हड्डियों को अच्छे से नहीं मिल रहा है तो हड्डियों से जो चिपका हुआ मांस रहता है, यानी कि हमारी मसल्स रहती है, पहले हड्डियों में कमज़ोरी आती है। हड्डियों में कमज़ोरी की वजह से हमारी जो मसल्स है वो दर्द करने लगती है, कंधा, पीठ, घुटने, कोहनी, हर जगह दर्द होने लगता है। तो इसका सबसे बड़ा मेन रीज़न है वो है कैल्शियम। अब अगर टक टक की आवाज़ हमारे पैरों में आती है तो हमें जो सबसे बेस्ट उपाय है वो ये रहता है कि जो मेथी का दाना जो आता है, मेथी के दाने, मेथी जो मार्केट में आसानी से मिल जाती है या फिर खेतों में जो खेती करते हैं उनके यहाँ तो होती है, मेथी के दाने को 1 चम्मच आप गिलास में डालिए, भिगोइए उसे 1 गिलास पानी में, और सुबह उठते ही पानी पी लीजिए और उस मेथी को अच्छे से चबा के आप खाइए। आपको 5 से 6 दिन के अंदर ही उसका रिज़ल्ट मिल जाएगा। दूसरे नंबर पे अगर बात की जाए तो वो होता है चूना, जो कि मेथी से भी कहीं बढ़िया है। खाने का चूना जो कि लोग जर्दा में मिला के खाते हैं, या फिर पान की दुकान पे जो भी मिल जाता है, आपको आसानी से 1 या 2 रुपए की ये पुड़िया मिलती है। इसे आप दूध में, छाछ में, दही में, इनमें गेहूं के दाने जितना निकाल के आपको अच्छे से मिलाना होता है, और उसके बाद में आप इसे पी सकते हैं, लेकिन खाना खाने के बाद। इसका भी रिज़ल्ट बहुत बढ़िया रहता है, बहुत शानदार रहता है। 4 से 5 दिन के अंदर जो आपकी टक टक की आवाज़ है वो कम हो जाती है। एक कैल्शियम डायरेक्ट आपके शरीर को मिलता है, तो कैल्शियम गोलियां जो खाने की आपको ज़रूरत रहती है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। और सबसे ज़्यादा जब आप रनिंग करते हो तो सुबह और शाम 1 गिलास दूध अच्छे से पी लें, क्योंकि सबसे बड़ा स्रोत जो है कैल्शियम का वो होता है दूध। उसके बाद में दही है, छाछ है, लस्सी बोलते हैं जिसे, ये चीज़ें आप दही, छाछ, लस्सी ये दोपहर के वक्त आप ले सकते हो। शाम को सोते वक्त 1 गिलास दूध, सुबह भी 1 गिलास या फिर आधा किलो, इससे ज़्यादा दूध ना पिए। तो ये जब आप करने लगोगे तब जाके कहीं आपके जो घुटनों में जो टक टक की आवाज़ है या फिर जो दर्द है वो ख़त्म होने लगेगा। तो ये एक बेस्ट सॉल्यूशन है जिस वो अगर आप आजमाते हो तब आपको इसका रिज़ल्ट प्राप्त होगा। अगर आपने वीडियो देख लिया और चुपचाप सो गए तब आपका इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। और एक आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट है, एडमिशन के लिए जो आप कॉल करते हो वो आप कभी भी जब भी वीडियो देखा आप कॉल कर देते हो, उसके लिए एक सफिशिएंट टाइम है। आप सुबह 8 बजे से लेके रात 9 बजे तक लास्ट आप कॉल कीजिए, क्योंकि दिन भर इतने ज़्यादा कॉल आते हैं और नाइट में आप कभी भी कॉल कर देते हो तो थोड़ा डिस्टर्बेंस रहता है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप 8 बजे से रात 9 बजे के बीच में ही कॉल करें। सभी को जय हिंद जय भारत। और भी किसी सब्जेक्ट के बारे में आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर आप याद से कमेंट कर दें। सभी को जय हिंद जय भारत। लव यू ऑल। भारत माता की जय।